हेलो दोस्तों, हम लोग बाइक या स्कूटर का जब ब्रेक प्रेस करते हैं, ब्रेक प्रेस करने के बाद में जो हमारा जो पीछे वाला व्हील है, पीछे वाला चक्का से जो साउंड आता है उसको हम लोग इग्नोर कर देते हैं, उस पर कभी ध्यान नहीं देते हैं। मगर दोस्तों अगर उस पर आप लोग अगर ध्यान नहीं दीजिएगा तो आपको 4000 से 5000 रुपये उसमें खर्च करना पड़ेगा। और दोस्तों उसको जो साउंड आता है उसको किस तरह से सही किया जाता है, सारा चीज़ मैं आपको वीडियो में बताऊँगा। सबसे पहले बताऊँगा कि जो साउंड आता है क्यों आता है, किस वजह से आता है। जब आप ब्रेक प्रेस करते हैं, स्कूटी हो या बाइक हो, कोई भी कंपनी का स्कूटी या बाइक हो, जो ब्रेक प्रेस करने के बाद में साउंड आता है वो क्यों आता है और उसको किस तरह से सही किया जाता है। देखो दोस्तों, कभी कभी हम लोग क्या होता है, जब बाइक हम लोग धुलाते हैं, जब बाइक धोने के बाद में जो इसमें थोड़ा सा पानी चला जाता है, जिसके कारण जब हमारा बाइक चलता है ब्रेक प्रेस करने के बाद में हल्का सा इसमें साउंड आता है। और उसके बाद में हमारा जो कचरा रहता है, कचरा भी इसमें चला जाता है, जिसके कारण ब्रेक मारिएगा तो इसमें साउंड आ जाएगा। और उसको अगर इग्नोर कर दीजिएगा, अगर उसको इग्नोर कर दीजिएगा तो उससे भी आपका बाइक में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकता है। तो उसको किस तरह से सही किया जाता है, चलिए मैं आपको पहले ब्रेक सोल दिखाऊंगा। हम पानी से जब हम अपना बाइक धोते हैं या बाइक हमारा जब भीग जाता है, जिसके कारण ये ब्रेक प्रेस करने के बाद में इसमें से साउंड आता है। और कभी कभी धूल मिट्टी डस्ट वगैरह इसमें चला जाता है, जिसके कारण भी आपका बाइक का जो ब्रेक प्रेस करने के बाद में साउंड आता है। देखिए इसमें कितना सारा डस्ट गया है, जिसके कारण जो ब्रेक प्रेस कीजिएगा तो उसमें से आपका साउंड आएगा। देखिए ध्यान से देखिएगा, शायद आपको दिखाई दे रहा होगा, उसमें बहुत ही ज़्यादा डस्ट चला गया है, बहुत ही ज़्यादा ये कचरा चला गया है, जिसके कारण ब्रेक प्रेस करने के बाद में आपका जो ब्रेक है वो साउंड करेगा। और दोस्तों इसको किस तरह से सही किया जाता है, जो आपका ब्रेक है, अगर ब्रेक प्रेस करने के बाद में जो ब्रेक सोल में से साउंड आता है, जो चक्का में से साउंड आता है, उसको किस तरह से सही किया जाता है। उसको सही करने के लिए जब आपका साउंड आ रहा है तो आप इसको हेक्सा ब्लेड की मदद से इसको अच्छी तरह से इसको रगड़ करके इसमें जब ब्रेक प्रेस करने के बाद में आपका व्हील में से ब्रेक में से साउंड आता है तो क्या कीजिएगा, जो चक्का हम खोलने के बाद में जो ब्रेक सोल होता है, इसको हेक्सा ब्लेड की मदद से ऐसे रगड़ने के बाद में ऐसे रगड़ लीजिएगा, पूरी तरह से रगड़ लीजिएगा। तो जो इसमें लेदर आता है, लेदर जो हमारा रहता है, इसमें जो कचरा डस्ट वगैरह रहता है वो साफ़ हो जाएगा। साफ़ होने के बाद में अगर इसको फिट कर दीजिएगा, फिट करने के बाद फिर आप ब्रेक प्रेस कीजिएगा तो आपका जो साउंड होता है नहीं आएगा। और उसके बाद में भी इसको ऐसे रगड़ने के बाद में इसको फिट कर रहे हैं और 2-3 दिन चलने के बाद में फिर से साउंड आ रहा है तो इसको चेंज कर दीजिएगा। ये हार्ड हो जाता है, जिसके कारण साउंड आने लगता है, तो इसको चेंज कर दीजिएगा। नहीं चेंज कीजिएगा तो जो आपका ब्रेक का ड्रम होता है, देखिए अगर इसको जब हार्ड हो जाएगा तो इसको चेंज कर दीजिएगा। नहीं तो जो हमारा ये ब्रेक का ड्रम है, ये भी लोहा का होता है, इसमें हमारा ब्रेक प्रेस करने के बाद में ये चिपकता है। देखिए ऐसे रहता है हमारा ब्रेक सोल, जब हम ब्रेक प्रेस करते हैं तो ये इसमें चिपक जाता है। तो अगर इसको समय से चेंज नहीं कीजिएगा तो जो आपका ब्रेक ड्रम है, देखिए ये कट गया है, ब्रेक ड्रम कट गया है। तो दोस्तों अगर समय से चेंज नहीं कराइएगा तो आपका 3 से 4000 रुपये इसमें लग सकता है। तो इसको कभी भी जब भी आपका ब्रेक सोल सही है, देख लिए ब्रेक सोल सही है, अगर ये हार्ड हो गया है तो इसको चेंज कर देना है। अगर चेंज नहीं कीजिएगा तो आपको नुकसान हो सकता है। तो इसको किस तरह से पहचाना जाए कि हमारा ब्रेक सोल जो है ये हार्ड हो गया, तो आप ऐसे ले करके और हेक्सा ब्लेड की मदद से या किसी भी चीज़ से ऐसे इसको रख करके अगर इस पर मारिएगा, ऐसे प्रेस कीजिएगा तो ये देखिए लोहा के जैसा आवाज़ कर रहा है, ये बिल्कुल ही हार्ड हो गया है। जो नॉर्मल रहेगा उसको अगर ऐसे करके अगर इसको रगड़िएगा, ऐसे रगड़ने के बाद में इसमें से बिल्कुल ही आपका वाइट कलर का हो जाएगा, तो समझिए कि आपका ब्रेक सोल सही है। 1 से 2 बार इसको ट्राई कीजिएगा, इसके रगड़ कर अगर लगाइएगा तो आपका जो साउंड होता है, वो साउंड का प्रॉब्लम होता है वो सॉल्व हो जाएगा। मगर 1-2 दिन बाद में अगर फिर से साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है तो इसको कभी भी इसको फिर नहीं लगाना है, दूसरा चेंज कर दीजिएगा। चाहे आपका ब्रेक सोल सही हो या ख़राब हो या हार्ड हो जाता है, हार्ड होने की वजह से आपका जो बाइक का ड्रम होता है उसको काट देता है। तो इसको आप लोग कभी भी चेंज करा दीजिएगा, दूसरा नया लगा लीजिएगा। दोस्तों अगर आप इसी तरह का वीडियो देखना चाहते हैं और वीडियो देखकर कुछ सीखना चाहते हैं, तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।